फ्रेंड्स, तो ये है अपाचे 2011 मॉडल। इसमें जो है चाबी ऑन करने पर मीटर में लाइट नहीं आती है। ये देखिए, ये चाबी ऑन है, इसमें लाइट नहीं आ रही है और ना ही सेलर लगता है इसका। ये देखिए, आइए हम देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो हमें इस कवर को जो है हटा लेना है, ऐसे करें खींच के। ये लॉक होती है यहाँ से, ऐसे निकालने पर। तो हम इस बैटरी को चेक करेंगे, कहीं बैटरी इतनी ख़राब हो गई है। अब हम इसके वोल्टेज चेक करेंगे। तो देखिए, हम इसके जो है वोल्टेज पूरे आ रहे हैं। तो ये बैटरी सही है। अब हम इसके जो है नक्के सफा करेंगे और वायरिंग ये कटी कटाई ये रिपेयरिंग करेंगे। तो हम बैटरी की तारें ये हटाएंगे अभी। ये लग कर लिए। तो हम इस पत्ती की जो है रेमन लगाएंगे। इसमें कभी की तरह जो है कार्बन आ जाता है, इस वजह से और दिक्कत आ जाती है। और ये नक्के जो है इस पर भी रेमन लगा देंगे। तो हम इसे अब कस देंगे, नक्के सफा हो गए हैं इसके। तो हमने इसकी वायरिंग कर दी है, बैटरी फिटिंग हो गई है। अब हम चाबी ऑन करेंगे। तो देखिए, हमारी मीटर लाइट आ चुकी है। अब हम इसे स्टार्ट करेंगे। तो इसमें जो है पहले सेलर नहीं लगता था, और इसमें हम सेलर लगा के देखेंगे। तो हमारा सेलर लगने लगा है। इसमें जो है पेट्रोल अब नहीं है, तभी स्टार्ट नहीं हो रही है। तो देखिए, हमारी गाड़ी ये स्टार्ट हो चुकी है। ये देखिए, हमारी गाड़ी स्टार्ट हो गई है। पहले जो है धक्के से होती थी, इसमें मीटर लाइट नहीं आ रही थी। इसकी जो है वायरिंग रिपेयर करके स्टार्ट कर दी गाड़ी से। वीडियो अच्छी लगी तो सब्सक्राइब करें चैनल को, लाइक कमेंट करें।